अर्बन गार्डन। और इसमें देखो स्क्रीन किस तरीके से है आपके इसे स्पीकर में यहाँ पे म्यूट का स्क्रीन, मतलब दिस इज़ ऑल्सो लाइक स्क्रीन एज वेल, सो दिस कम्स विद 1 2 3। वाओ। ऑलराइट गाइस, यू कैन सी हमारे सोसाइटी में जो है थोड़ा सा रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन हो रहा है। क्या बात है, ये हमारे जनाब का होते रहता है ये। क्या बात है, जय हिंद, जय भारत। क्या बात है, सारे जहाँ से अच्छा। सो हैप्पी रिपब्लिक डे। हैप्पी रिपब्लिक डे। ठीक है। सो ऑलराइट गाइस, आज का खाना मैं बना रहा हूँ, आप बिल्कुल भी मत सोचिएगा। टफी भी बना रहा हूँ, आज का खाना टफी भी बना रहा हूँ। हाँ, सो क्या बना रहे हैं आज? मिक्स्ड वेज पराठे। मिक्स्ड वेज पराठा। ऐसा लग रहा है इसमें से अभी जो ऐसा पेड़ पौधे निकलने वाले हैं। टॉपिक में बाहर ही गया था बेटा, ऐसा ज़्यादा दूर नहीं गया था कहीं। देख लो टफी को भाई, ये वॉकिंग पे गए थे सर, वॉकिंग से सिर्फ हो क्या इनको देखो। हाँ बोलिए सर। सो ग्रुप के लिए 250, ठीक है। दिस इज 750। ओके डन। ठीक है, कुछ नहीं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। नहीं हाँ। कॉम्प्रिहेंसिव के लिए कॉम्प्रिहेंसिव 1250 रुपीज फॉर Group. पर 15 मिनट। 15 मिनट्स। हाँ, ग्रुप का, हाँ बराबर। ओके। और क्या और प्राइवेट। So alright guys, the time update is 1:11. The magical time, we just got done with the business meeting. हमने और विकास ने आज वाइट शर्ट पहन के एक अद्भुत सा बिजनेस मीटिंग किया, which is massive. We are planning something huge. May महादेव bless us. Actually महादेव bless ही कर रहे हैं, इसीलिए जो भी है वो हो पा रहा है। एंड अभी मौसी इज़ गोइंग होम। मौसी को हम लोग ड्रॉप करने के लिए जा रहे हैं बस स्टैंड तक। कुछ एक सडन मोमेंट हो गया जिनकी वजह से मौसी को निकलना पड़ रहा है। सो यो, we both are going to drop. Because you wanna say something, bro? No. No, you don't want to say anything. You just want to see and ride the car. Cheers. So alright guys, can you see my beautiful shoes? Wow. गैरी बिस्किट का ये आता है ना, ये मैं बोल रही थी मेल्किस्ट आता है, ये मैं खाती थी पहले। Okay, गैरी। ये पहले से आता है। Okay, गैरी बिस्किट का फर्स्ट कॉपी है वो, और आज जो है जानवी जो है गैरी बिस्किट पूनी पूरी बन गई है, सॉरी पानी पूरी बन गई है, नहीं बनाएगी। और विकास इज एक्चुअली एंजॉयिंग सच अ चिल्ड आउट पर्सन ब्रो। व्हाट अ ह्यूमन बीइंग, इट्स लाइक सुपर रफ। और यार मुझे मेरा पैर बहुत ही अच्छा दिख रहा है यार। आलू रहेगा घर पे, इनसे आलू? तो वो भी खरीद लेते। अरे अब उसका सो राइट गाइस, विकास कह रहा है कि कल रात में वो सो नहीं पा रहा था, उसको गाड़ी का सपना आ रहा था। तो हम लोग अभी हम लोग जो है वो B1 गए हुए थे, मतलब देखो लॉन्ग कट के लिया आपने सर? पता लगता है। सो क्या लॉकेट? बस ये केस लेने के लिए गए हुए थे, तो हम लोग उधर से आ गए। अब हम लोग B1 में, B2 से B1 आ गए, और अब हम लोग 17 जा रहे हैं। 17 नंदा दीप। सी। So alright guys, मौसी को विदा करने के बाद हम लोग थोड़ा सा शौक मना रहे हैं। बेसिकली हम लोग पार्टी करने आए। अरे मतलब बेसिकली द थिंग है कि, अरे लड़की वाला लाइन है क्या? लड़की लड़का सब एक ही है? नहीं बिल्कुल नहीं। सो बेसिकली मौसी चले गई, तो फिर खाना खाने बाहर आए हम लोग। सो सुक्ति, हम, अद्दू, जौनवी एंड विकास पहले गया क्योंकि विकास को कोई बुला रहा था, उसको प्रेशर कहते हैं।
बस बाकी तो लाइन में लगे हुए हैं, इन ऑर्बिट आए हुए हैं। वेलकम टू ग्रीनलैंड, इंडियाज़ बिगेस्ट गार्डन सेंटर इन अ मॉल। क्या बात है। तो इधर से आप अपने खेती का बिजनेस शुरू कर दें। सॉरी, अपने गार्डन का क्या बोल रहा हूँ, और यार और। अच्छा, इधर मैट वगैरह भी मिल रहा है ग्रीन ग्रास का, कड़क। एंड माई शूज़ चेंजेस इनटू क्रॉक्स। एक्चुअली ये डिजिटल वाला है, एक बटन दबाने पे शूज़ जो है क्रॉक्स बन जाता है और फिर क्रॉक्स जो है वो शूज़ बन जाता है। ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए। बोलो बेटा। हाँ, वही वेज वाला चिकन। हाँ बोलो बेटा, क्या बोल रहे हो? पिज़्ज़ा हट। पिज़्ज़ा हट वहाँ पर रखा है। पिज़्ज़ा हट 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 हट। तो बेसिकली आज हम लोग जो है पिज़्ज़ा हट हट। ये देखो, दोनों एक जैसी लग रही है यानी सिमिलर। सो वेल, आई एम हैविंग वेज KFC एंड ये लोग नॉन वेज पिज़्ज़ा हट। I'm a शुद्ध शाकाहारी फ्रॉम इनसाइड। Cheers। एंड ये अंकल ने हम लोगों को फिर से बुलाया। KFC और ये क्या है? पिज़्ज़ा आया ना, सुक्ति कहाँ गई? This is momos। कहाँ गई? Wow। ये सुक्ति कहाँ गई? पानी बोतल। दिखा दो और बता दो क्या है बेटा। वो हाँ, तो टूथपेस्ट देखिए, जैसे बता क्यों दो लग रहा है? दिखाओ, ऊपर करके दिखाओ तुम सर को। क्या है? कैंडी। कैंडी है। बेसिकली अदिति को जाना है उधर टाइम जोन। हम लोगों ने डील फाइनल किया कि ये 300 किस करेगी पापा को, फिर जाएंगे। चल 300 किस चलो से चलो स्टार्ट। फिर आज ठीक है। तो टाइम जोन चले 500 किस पे। वो जो आंटी डोसा खा रहे हैं ना, डोसा। डोसा इज वेरी गुड। बोल क्या बोल, हमको भी एक चम्मच खिलाइए। ठीक है क्या? So this is something nice, Swachh Bharat Abhiyan, that raise hands together in the recycling process. So recycle for better tomorrow. Insert PET bottles, choose your reward. क्या बात? अद्भुत। टाइम जोन के सीन में लस्सी क्या होता है? चलो आ जाओ। चलो। वो जनरल को बोलो। और ये नूडल्स हवा में कैसे लटका हुआ है भाई? हाउ इज दिस पॉसिबल? आखिर इसको किसने पकड़ा ये चॉपस्टिक को? हु इज दैट पर्सन? अरे बाप रे, इधर तो क्रैश। There is even the 563. So this is the one which Vikas got recently. Trust me, मैंने इतने छोटे बॉक्स से मतलब इतना मैसिव साउंड नहीं सुना है। अद्भुत वर्क बाय अर्बन गार्डन। और इसमें देखो स्क्रीन किस तरीके से है आपके ऐसे स्पीकर में, यहाँ पे म्यूट का स्क्रीन, मतलब दिस इज ऑल्सो लाइक स्क्रीन एज वेल। सो दिस कम्स विथ 1 2 3। वाओ, क्या बात। Good boy. काम मोटा हो जाएगा, इतना मोटा तो दिखता है।
अरे बेटा इधर। तो बेसिकली ब्रूनो और टफी का जो है पॉपकॉर्न फेवरेट है। वो भाई देखो मतलब पीछे ही लग गए कि भाई हमें भी दो, हमें भी दो, एक बार दो ना, एक बार दो ना भाई, मस्त क्या मिलेगा। टाइम ऑफ इट इज़ 9:02 PM। तो इवनिंग के वक्त मैं पहली बार, अभी जस्ट मैं विकास के घर से निकला, इवनिंग के वक्त ऐसे टहलते हुए, इट इज़ गिविंग अ सुप्रीम प्लेजर वाइब विथ यू नो अ वेरी डिसेंट टेम्परेचर। अभी कितना टेम्परेचर है मैं वो आपको बताता हूँ। टेम्परेचर इज़ 25 डिग्री सेल्सियस विदाउट बफरिंग। अभी एक बार बफर भी करा के देख लो क्या क्या नज़ारा आया। इट इज़ लाइक सुप्रीमली अमेजिंग। सो इट इज़ 23 डिग्री सेल्सियस। द टेम्परेचर इज़ फेयर एंड yes, now it is the time to sleep because 3 AM is the waking up time. Cheers. And my today's getup is blue. ये देखो मैंने इसको सिंक कैसे किया, अंदर ब्लू पहन के मैंने इधर भी बाहर निकाला। ओके, एंड दिस इज मी। सो गाइस, काफ़ी वक्त के बाद जो है हमारा म्यूजिशियन ऑन राइड का जो है वीडियोस जो है अब आने वाला है। यू नो टुडे आई विल बी मेकिंग वन ऑफ द वीडियो लाइव। अब तो रोज़ आएगा फ्रॉम होम टू वर्क स्टेशन एंड वर्क स्टेशन टू होम। सो आई एम वेरी सुप्रीमली एक्साइटेड एंड यस, यस्टरडे आई स्लेप्ट बाय 11 एंड वोक बाय 3 AM एज यूजुअल। और मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फील हो रहा है, ट्रस्ट मी। तो ये बात बिल्कुल सत्य है कि अगर आप स्पिरिचुअल प्रोसेस को ज़िंदगी में अपनाते हो तो आपके ज़िंदगी में 3 से 4 घंटे से ज़्यादा की नींद की आवश्यकता नहीं है। आई एम फीलिंग सो मैसिव, सो अमेजिंग। सो यस, म्यूजिशियन ऑन राइड, म्यूजिशियन गेमर 21 पे भी जो है अभी मैंने प्लान कर लिया कि IGTV पे भी वीडियो वगैरह पोस्ट कर दिया करेंगे। एंड सो 4 का 4 चैनल इज़ एक्टिव नाउ। HS म्यूज़िक कंपनी भी एक्टिव वापस होने वाला है। हालांकि एक्टिवेट तो हमने कर ही दिया है कुछ दिन पहले ही। भी कैरोके ट्रैक का जो है, सारे गाने का मेरा कैरोके ट्रैक मैं पुट कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी कैरोके प्ले करके जो है साथ में गाना गा पाएँ एंड यू नो कवर्स बना पाएँ। एंड आप सेल्फी वीडियो बना के यू नो पोस्ट कर सकते हैं, हमें टैग कर सकते हैं श्रेयस शांडिलिया लाइव एंड बाय मेंशनिंग माय एनी ऑफ द सॉन्ग विच यू विल बी सिंगिंग। एंड सो यस, थिंग्स आर गोइंग प्रीटी वेल एंड बस यू नो काम करते रहना है। तो कल का दिन जो है वो छुट्टी कर दिया था क्योंकि विकास ने हमें बोला कि नहीं छुट्टी करना होगा, नेशनल हॉलीडे। तो हमने बोला चलो ठीक है, बट नेशनल हॉलीडे के भी दिन जो है हमने अपना सारा यूट्यूब चैनल वाला जो काम है उसको किया, श्रेयस शांडिलिया ब्लॉग एडिट एंड दीज ऑल थिंग। देन म्यूजिशियन ऑन राइड, म्यूजिशियन गेमर 21 उसका थंबनेल वगैरह बना के लेट इट डाई वाला गेम जो है पोस्ट किया। एंड देन कमिंग टू योर आपका HS म्यूज़िक कंपनी एंड ऑल, उसका भी थंबनेल वगैरह जो है उसकी कम्युनिटी टैब में पोस्ट करना है। तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो हो गई कल। एंड यस, स्टिल द वर्क इज तो यू नो इट्स मैसिव। मतलब जितना भी करें कम ही है। तो यस गाइस, दैट वाज ऑल फॉर दिस व्लॉग। सो दिस इज़ 27th of January, Wednesday. It is 6:45 AM हो रहा है. The temperature is 18 degrees Celsius and trust me, I'm feeling very normal. But हाँ, चप्पल पहनता हूँ तो it is you know, चप्पल पहनता हूँ तो it is feeling good. Otherwise मतलब it doesn't feel that great. So yes guys, that was all for this vlog. तब तक के लिए keep spreading love and happiness, ignore negativity, accept positivity, be thankful to Almighty for whatever you have in your life. Have a dream, keep on chasing it, keep on questioning yourself कुछ भी आपको अपनी ज़िंदगी में चाहिए कि आप उस चीज़ को सच में पाने के लिए दिल से मेहनत कर रहे हैं। ऐसे अगर नहीं कर रहे तो कीजिए, और अगर आप कर रहे हैं तो समझ जाइए हर रोज़ आप सक्सेस की ओर बढ़ रहे हैं। जहाँ तक भी आप खुद को देखना चाह रहे हैं कि आप उसे तक पहुँचने के लिए आज सच में डिजर्विंग है। कीप ऑन क्वेश्चनिंग दिस क्वेश्चन टू योरसेल्फ बिकॉज दिस क्वेश्चन विल शो यू योर एग्जिस्टेंस एंड इट विल आल्सो मोटिवेट यू टू वर्क मोर हार्ड। तो अगर आप डिजर्विंग नहीं है तो वर्क हार्ड लाइक अ लैंटर्न इनटू दैट डिजर्विंग पर्सन। ट्रस्ट मी, द डे यू विल बी रनिंग अ डिजर्विंग पर्सन, गॉड विल ट्रूली गिव यू व्हाटएवर यू फील डिजर्विंग फॉर। क्योंकि ईश्वर हमें वही देते हैं सच में डिजर्व करते हैं, ना इससे ज़्यादा ना इससे कम, क्योंकि उनका नापना तोलना जो है वो अद्भुत है। तो बस हमें जो है खुद को योग्य बनाना, मेहनत करना, खुशियाँ बांटना, प्यार बांटना, बुरी सोच से दूरी बनाइए, अपने अंदर की बुराइयों से लड़िए, यू नो विकार मुक्त होइए ज़िंदगी में। अपने थॉट प्रोसेस को और अपने लिविंग पैटर्न को ज़रूर अपग्रेड करें।
क्योंकि हमारे जीवन का सफ़र जो है वो मौत तक जा ही रहा है, तो बिना अपग्रेडेशन के तो देयर इज़ नो रियल फन. So just keep upgrading your thoughts like your phone's software and अंगड़ाई ले रहा हूँ, काफ़ी आनंद आता है अंगड़ाई लेने के बाद. And I'll see you soon in the next vlog in the hashtag Shreya Shandelia live. तब तक के लिए टाटा. Do let me know how the French cut is looking and इसी पिंपल को साफ करने का कुछ तो उपाय करने का रे बाबा. हालांकि थोड़ा कम हो रहा है. क्यों होता है पिंपल ये हमने पता नहीं कर पाया. शायद मैं फेस वॉश वगैरह ज़्यादा नहीं करता हूँ या whatever it is. So that's all for today. See you tomorrow. Ta-da, bye. Om Namah Shivaya. हर हर महादेव. पाके रहेंगे उस मंजिल को हर हाल में, जब तक है जहाँ हम बढ़ेंगे इस रफ्तार में.